कल भी गई तो बाद में काटिंग करेंगे। इंडिया की तो बात का बात नहीं करें एक साथ में फिर आधा खाना निकले बस क्या सब जगह रोड क्या रोड ला रखिएगा सोचा एक साथ वहाँ पे रेडी कर फिर कर तेरा ही बढ़ावा मेरा ही बढ़ावा दोनों तरफ बढ़ावा ये और वो बात क्यों सर्विटर को मुझसे कटिंग कर पूरा नीट करें अभी तो सब रखिए मैंने निकाल तो राजू भाई निकाल पीछे से नहीं बिछा हुआ है जिससे बिछा हुआ है वो वही लेगा ऑटो वाच वही नेपोनी चढ़ने का ही है ना आगे जाओ गुस्सा का भी है हाथ से हाँ मिलेगा अभी देख उसके लिए ले भी जाओ पूरा कस्टमर कुछ नाम नहीं तो बोलो मसाला वही पका रहे हैं लेकिन सामने मिलेगा मसाला अरे लुंगी पे खड़ा अरे तो तेरा तू देगा चूल्हे आपने भी काम है वहाँ से बाहर बिठाओ काम करके बिठाओ
पोते जाओ हंस रहा बस और वो सीरे किस तरह आ गया सीरे मतलब लगा तो मारे तो मारे अरे हला ले गया अरे मसाला डाला तो था मारा मारता है और मिक्स होता है अरे तो सब चीज़ कलर लाने जो डालेंगे जिसको डालना है सब एडवांस काम में तो आगे चला मैं तो तेरा मंगा दूँ ला जाके ले ले जाओ उसको दे 2 मिनट थाम लो मसाला डाला करो मुन्ना सीढ़ी पे वहाँ फोटो उठाते ले लो सीधे ले लो हाँ फोटो नीचे करके दे फोटो उठ जाएगा फोटो नहीं तुम देखो फोटो तुम्हारी सर हमारे अच्छा वो होना वाला है वो बता दे में क्या है डाले दो आवाज नेट पे कौन डाला $30
మొత్తం వచ్చేస్తాను सलमान भाई 5 स्टार होटल फ्री है ये तो मसाला रोटी का लेकर वहाँ से बगल से रोटी लेके आ तो बोलो भाई मैं तो वही बोलता हूँ अरे वो बंदा तो देगा ना अपना देख के तो बोले बोले हाँ कंपनी का है मैं फ्री है लेकिन हाथों में ग्लॉस ऑफ करके करना था, तुम गलत कर रहे हो। मेडिकल नहीं होता चलो इसको दिखा दो एक चिप्स है 220 का है निकाल दो पैक कर दो हाँ ले लो बॉल होने के बाद पूरा पकने के बाद पूरा बॉल होने के बाद निकाल दो
डालना ना ये चाय का लगा दे लक्ष्मण ये मेरे ले कैसी का है कहाँ देख आ रहा तू करता ना भाई आना लगा सबके पास ले ले फिर वाला चलो खड़ी कर दे बुढ़ के भाग गया है गले मजा वैसा नहीं क्या रहा अभी एक डिश में रहता है मसाला आएगा पर